हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। और आज हम बनाने वाले हैं पीसी जो कि है 20,000 रुपए के अंदर और इसकी कॉस्टिंग जाएंगी लगभग 17 to 18,000 रुपीज़, डिपेंडिंग आप कहाँ रहते हो और आप ऑनलाइन खरीदते हो या ऑफलाइन खरीदते हो। प्राइजेस थोड़ी बहुत वेरी हो सकती है, बट हमको ये पूरा सेटअप पड़ा है अराउंड 17,500 रुपीज़ में। तो हम ये करेंगे असेंबल और करेंगे टेस्टिंग। पबजी पीसी लाइट वगैरह तो ये आराम से चला लेगा। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से देख लेते हैं कि क्या क्या कंपोनेंट्स हम इसमें यूज करने वाले हैं और फिर करेंगे इसका परफॉर्मेंस टेस्ट। तो सबसे पहले CPU हम यूज कर रहे हैं AMD का Ryzen 3200G जो आता है इनबिल्ट ग्राफिक्स के साथ में। तो इसमें हमें एडिशनल ग्राफिक कार्ड लगाने की कोई ज़रूरत है नहीं और इसको हम पेयर कर रहे हैं MSI के A320 Pro Max मदरबोर्ड के साथ में, जो कि काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। और हार्ड ड्राइव हम यूज़ कर रहे हैं WD 1TB ब्लू और इसमें जाएगी ये 4GB की A डेटा रैम। आप चाहे तो 8GB भी लगा सकते हो, बट हमें बजट बहुत ही कम रखना था, इसीलिए हमने 4GB यूज़ की है। और ये सारी चीज़ें जाएंगी इस कैबिनेट के अंदर जो कि है Zebronics का कैबिनेट और ये आता है SMPS के साथ में। काफ़ी छोटा SMPS है बट सफिशिएंट है हमारे इन कंपोनेंट को चलाने के लिए। लेकिन अगर आपका बजट है तो मैं आपको रेकमेंड करता हूं कि आप एक 450 या 550 वैट का SMPS खरीद लें, सो दैट अगर इन फ्यूचर आप कोई GPU लगाते हो तो उसमें आपको वो SMPS काम आ जाएगा और आपके कंपोनेंट्स भी अच्छे रहेंगे, क्योंकि इसके साथ का SMPS उतना पावरफुल होता नहीं है और उतना एक्यूरेट भी नहीं होता है, बट हम यूज कर रहे हैं, चल जाएगा इस बजट के अंदर। चलिए दोस्तों, फटाफट से करते हैं असेंबल और करेंगे फिर इसका टेस्टिंग। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो सबसे सस्ते CPU का जो बना है 17 to 18,000 रुपीज में। और आपने इसका परफॉर्मेंस टेस्ट तो देख ही लिया है, तो आपको डिसीजन लेने में अभी काफी आसानी होगी। अगर आप ऐसा पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो सारे कंपोनेंट की लिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जाके क्लिक करके कंपोनेंट्स देख सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और शेयर भी कीजिए आपके दोस्तों के साथ में, ताकि वो हमारे चैनल को और हमारे वीडियोस को देखे और पीसी बिल्डिंग को एंजॉय करे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।